ओम की ध्वनि 3 अक्षरों से मिलकर बनी है। पहला है अ, दूसरा है उ और तीसरा है म। अ का मतलब होता है उत्पन्न होना, उ का मतलब होता है उठना या उड़ना यानी संपूर्ण विकास, और म का मतलब होता है मौन हो जाना यानी ब्रह्मलीन हो जाना। ओम ध्वनि के 3 हिस्सों को ब्रह्मा, विष्णु और महेश से जोड़कर देखा जाता है। ऐसा माना जाता है कि ओम ब्रह्मांड की अनाहत ध्वनि है।